हेलो दोस्तों, आज हम एक ब्लू स्टार का एसी चेक करने गए थे। कस्टमर का कहना था बाहर की मशीन से भी अंदर की नहीं चाहिए था। हमने जब चेक किया तब अंदर वाले में पूरा आइस जम रही थी, इसकी ब्लोअर भी नीचे थी। जब हमने बॉडी खोला तो इसमें देखा चूहे ने पूरा इसका तार काट रखा है। फिर हमने पूरा मोटर वोटर निकाल के सही से इसका वायरिंग किया। उसके बाद फिर उन्होंने बॉडी पैक किया। जब एसी में लाइन दिया तो एसी भी अपना कूलिंग सही से कर रही थी। मिलते हैं फिर हम अपने दूसरे मिनी ब्लॉग में। बाय बाय।